हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी S22 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज आएगा। इस पेज में आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होता है, आपका मोबाइल फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाता है, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाता है। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है, तो वो प्रॉब्लम जस्ट सॉल्व हो जाती है मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों, अगला प्रोसेस आपको करना क्या है कि देखिए, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का स्टेटस बार ये इस तरीके से ओपन करना है। स्टेटस बार में अगर आपका ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ अगर कनेक्टेड होगा ना, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के ब्लूटूथ को बंद रखना है, और अगर आपके मोबाइल फ़ोन का फ्लाइट मोड भी अगर आपका चालू है, फ्लाइट मोड यानी कि एयरप्लेन मोड अगर आपका चालू है, तो इसे भी आपको बंद कर देना है, ठीक है। और अगर आपका मोबाइल फ़ोन साइलेंट मोड पे अगर एक्टिवेट है, तो फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है, ठीक है। तो ये जो स्टेटस बार की मैंने आपको 3 सेटिंग बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर आपकी चालू रहेगी, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इन सेटिंग्स को आपको बंद करके रखना है। इन्हें आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, अदरवाइज़ फालतू के समय आपको इन्हें बंद करके रखना है, ठीक है। अब दोस्तों, यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आ जाता है और हमें पता भी नहीं लगता कि मोबाइल फ़ोन में अपडेट आया हुआ है। तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर ना छोटी-मोटी कमियाँ आने लग जाती है। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू करने के बाद मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ये सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। तो आपको जो है इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर देना है, जिससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों, अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि उसमें थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को है ना हल्के हाथों से किसी ब्रश या कॉटन या जैसे भी करके हल्के हाथों से साफ करना है। ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगाना है स्पीकर में, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स है वो डैमेज हो सकते हैं। फ़ोन का स्पीकर जो है बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है, सावधानी से। अब दोस्तों, अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को है ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं कोई भी, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे रीसेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने हैं, तो इससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, सर्विस सेंटर चले जाना अपने फ़ोन के, और वहाँ पर आपको अपना फ़ोन दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी, जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं, वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, ठीक है।